रोम रोम भाइयों। चलो चलो। तो भाइयों क्या नज़ारा लग रहा है यार बरसात में, देखिए चारों तरफ हरियाली हरियाली दिख रही है और मौसम देखिए कितना क्लीन और सेफ है। उठाओ गाड़ी और निकलो बाहर और देखो दुनिया और प्रकृति किस खूबसूरत है। एकमात्र पृथ्वी है जहाँ पर जीवन है, खूबसूरत नज़ारे हैं, गाड़ियाँ हैं, पेड़ है, पौधे हैं, और क्या ही चाहिए।